दोबारा डाल दे तो हो गया। ऑयल फिल्टर सील को हम चेंज करते हैं। साफ कर देंगे इसको। ये नया ऑयल फिल्टर इस स्प्रिंग को यहाँ लगाएंगे पहले नीचे, उसके बाद में ये ऑयल फिल्टर को ऐसे रख देंगे। उसके बाद जो ओरिंग है इसको हम इस पर लगाएंगे। ठीक है, इस तरह से ये लग गई है। अब इसको ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको घुमाना है। ये 27 नंबर का स्पेशल टूल है जिसमें लगेगा। इस तरह से हमने इसका ये ऑयल फिल्टर तो चेंज कर दिया है। ये देखिए, इसका ये ड्रेन प्लग है, ये स्पेशल टूल से लगेगा। इसको साफ कर लेंगे थोड़ा सा। इसको ड्रेन नीचे लगाना पड़ेगा। इसको फुल टाइट कर देंगे। यहाँ से इसमें ऑयल डालना होगा। इसको साफ कर देते हैं। W40, ये राजस्थान की गाड़ी है। यहाँ 10 डिग्री से नीचे टेम्परेचर नहीं जाता है और 40-50 से ऊपर नहीं जाता है। 3.5 लीटर इसमें है, 3.25 लीटर के आसपास अपन इसमें ऑयल डालेंगे।